আজ প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদী তিনি বাংলা সফরে এসেছেন এবং তারই বাংলা সফর ঘিরে বিরোধী দলনেতা শুভেন্দু অধিকারী তিনি কিন্তু অনেকটাই আশাবাদী কারণ মোদীর আমলে অর্থনীতিতে তৃতীয় স্থান অধিকার করবে ভারত এবং মোদীর আমলেই আত্মনির্ভর হয়েছে ভারত জানালেন বাংলার বিরোধী দলনেতা মোদীর কলকাতা সফর নিয়ে আশাবাদী শুভেন্দু অধিকারী এই নিয়ে শুভেন্দু অধিকারী তিনি কি জানিয়েছেন সফর থেকে नहीं ये तो उन्होंने साबित कर दिया ना देश की इकोनॉमी क्या है आज हालत ट्वेंटी फोर्टीन में ट्वेल्थ प्लेस था अभी तो फोर्थ प्लेस में चल रहा है कुछ दिन के अंदर हमारी देश थर्ड प्लेस में आ जाएगा इकोनॉमिकली हमारी जो सामरिक शक्ति में हम लोग तो साबित कर दिया 100 किलोमीटर अंदर घुस के एयरफोर्स ने मासूद आजहार को पूरा उनका फैमिली को नाम निशान मिटा दिया हर हर क्षेत्र में मोदी जी का लीडरशिप में देश आगे बढ़ रहा है पूरा वर्ल्ड ने मोदी जी का जुगा को एक्सेप्ट किया स्वच्छ भारत मिशन की अंदर 14 करोड़ हमारा जो बाथरूम बनाया है मोदी जी पंद्रह करोड़ लोग को अच्छा ये मिल आपका आवास से लेकर दूसरा जो बेनिफिट है सब सीधा मिल रहा है आयुष्मान भारत मिल रहा है पचास करोड़ लोगों उन्होंने साबित कर दिया किस तरीके से डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर के द्वारा सीधा जनता का पास देश का सोशल कार्यक्रम भेजना चाहिए वो तो मोदी जी ने साबित कर दिया इसलिए पिछले एक साल में जितना भी चुनाव हुआ है खास करके लोकसभा चुनाव का बाद सब में ভারতীয় জনতা পার্টি বিজয়ী হরিয়ানা মহারাষ্ট্রীক আপনারা শুনলেন শুভেন্দু অধিকারীর বক্তব্য এবং আজ প্রধানমন্ত্রীর এই সফর ঘিরে তিনি কিন্তু অনেকটাই আশাবাদী কারণ এবারে তিনি আশা করছেন যে ভারতে এবার অর্থনীতিতে ভারতের তৃতীয় স্থান অধিকার করবে তিনি নিচে চোখটা একটি বিজ্ঞাপন বিরতি সঙ্গে থাকুন